बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। और आज मैं आपके साथ एक नई प्रोडक्ट के रिव्यू के साथ आई हूँ और वो है ये फॉरएवर हनी। आप इसको कैमरे में देख सकते हैं और मैं जल्दी आपको इसका रिव्यू दे देती हूँ। तकरीबन 2-2.5 साल से मैं इसको यूज़ कर रही हूँ और इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि आप इसको हर सीज़न में यूज़ कर सकते हैं। ये नेचुरल स्वीटनर है, इसके अंदर कोई आर्टिफिशियल फ्लेवर, कोई स्वीटनर यूज़ नहीं किया गया। और आप इसको सोर थ्रोट में यूज़ कर सकते हैं, जिनको वायरल इन्फेक्शन हो जाता है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है, उसमें यूज़ हो जाता है। सीजनल इन्फेक्शन जिनको होते हैं, जब सीजनल वेरिएशन आती हैं, उससे फ्लू, सोर थ्रोट, चेस्ट कंजेशन और इन्फेक्शन, इस तरह की चीज़ें हो जाती हैं, उसमें आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और ये प्योर नेचुरल स्वीटनर है। ये स्पेन में ये एक्सट्रैक्ट किया जाता है। और अगर आप इसको गूगल पे सर्च करें वर्ल्ड्स नंबर 1 हनी, तो आपको फॉरएवर का हनी दिखाई देगा। ये 500 ग्राम्स की एक बॉटल है और इसकी सबसे बड़ी क्वालिटी ये है कि ये एंटीऑक्सीडेंट भी है, ये एंटीबैक्टीरियल भी है, ये एंटीसेप्टिक भी है, एनर्जी बूस्टर है, मेमोरी बूस्टर है। और इसके अलावा ये आपकी कफ को जो है वो रिड्यूस करता है। जिनको डाइजेस्टिव सिस्टम का इशू होता है, खाना हजम नहीं होता, वो इसको अपने रूटीन में यूज़ करें, उनके डाइजेस्टिव इशूज जितने भी है वो सारे सॉल्व हो जाएंगे। जो स्पेशली जो कैंसर पेशेंट्स होते हैं या हार्ट डिजीज होती है, जिनको वो बहुत ज़्यादा लो फील करते हैं, वो इसको ईजिली यूज़ कर सकते हैं। ओवरऑल भी आपके इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है, आपके ब्लड के लिए बहुत अच्छा है, आपकी एलर्जीज को एलिविएट करने के लिए ये बहुत अच्छा है। और आप चाहें तो इसकी एक बॉटल जरूर ट्राई करें, आपको क्लियर डिफरेंस नजर आएगा। आप खसूसन अपने बच्चों को ये जरूर दें। आप इसको हर तरह से यूज़ कर सकते हैं। आप इसको वाटर में यूज़ कर सकते हैं, मिल्क में यूज़ कर सकते हैं, अपनी कोई भी आप जो भी कोई स्वीट डिश वगैरह बनाते हैं आप उसमें यूज़ कर सकते हैं इसको। और आप इसको जरूर ट्राई कीजिएगा। मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, मैं इसको 2.5-3 साल से यूज़ कर रही हूँ और मेरे लिए तो ये बहुत ही बेस्ट